जब बाहर तूफान आता है, क्या आपका घर सच में सुरक्षित है? एक लाइटनिंग स्ट्राइक आग और करंट का खतरा बढ़ा सकती है। सही लाइटनिंग अरेस्टर, प्रॉपर अर्थिंग और एसपीडी ही असली सुरक्षा है। सुरक्षित घर मतलब सुरक्षित परिवार। अपने घर और परिवार की सुरक्षा के लिए आज ही इंसोल कॉर्पोरेशन से संपर्क करें, फॉलो करें और रिव्यू जरूर दें।